जैसा कि हम देखते हैं चुनाव के वक्त शराब और पैसे बांटे जाते हैं, लेकिन इस वक्त चुनाव नहीं है दोस्तों। और वैसे भी छोटे शहरों में तो सैनिटाइजर और मास्क मिल ही नहीं रहे हैं। हमारा चैनल देखने वाले एक साथी ने हमें फोन करके बताया कि हरियाणा के सिरसा जिले में वो पूरा शहर घूम आया है, किसी दुकान पर सैनिटाइजर और मास्क उसे नहीं मिला। और एक और साथी ने बताया कि सरकार बहुत बड़े दावे करती है अस्पतालों को लेकर, दवाइयों को लेकर, लेकिन हरियाणा के ही एक शहर ऐलनाबाद से फोन आया। वो कहते हैं कि सरकारी अस्पताल में खांसी, जुकाम और बुखार जैसी बीमारी की दवाई ही नहीं मिलती। डॉक्टर पर्ची पर लिख देते हैं और कहते हैं बाहर से ले लो। एक बात और कही जा रही है कि आप घर पर बैठकर ही अपने काम निपटाइए और काम पर मत जाइए, लेकिन क्या किसी दिहाड़ीदार मजदूर के बारे में सोचा है?